झारखंड की रसोई का असली स्वाद है अदौरी की सब्जी। दाल से बनी अदौरी और देसी मसालों का एक ऐसा मेल जिसे एक बार खाने के बाद बार बार खाने का मन करे। यह रेसिपी सिर्फ स्वाद ही नहीं बल्कि हमारी परंपरा और बचपन की यादें भी है जो साथ लेकर आती है। अगर आपने अभी तक झारखंड की यह पारंपरिक डिश नहीं चखी है तो एक बार आप ज़रूर बनाइए।